हेलो मिस अनु जी, आपका कॉल आ रहा है। प्लीज पिक अप द कॉल। अनु जी, आपसे किसी को बहुत ही जरूरी बात करना है। प्लीज आप अपना थोड़ा सा वक्त निकाल कर कॉल उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस अनु, प्लीज पिक अप द कॉल। अनु जी, कहाँ पे हो आप? आपसे किसी को बहुत ही अर्जेंट काम पड़ गया है मिस्टर अनु, प्लीज पिक अप द कॉल। अनु जी, जल्द से जल्द कॉल उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा, क्योंकि आपका कॉल का घंटी बहुत ही देर से बज रहा है।